दोस्तों, आपको अपनी चैनल स्टडी विद मी पर स्वागत है। तो आज हम आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं। ये वीडियो उन कैंडिडेट के लिए बहुत खास होने वाली है जो 15वें वित्त आयोग के अंतर्गत कंप्यूटर ऑपरेटर की स्किल टेस्ट दे चुके हैं। तो जिन जिन कैंडिडेट ने स्किल टेस्ट अपना टाइपिंग टेस्ट दे चुका है, तो वो अपना कमेंट सेक्शन पर कमेंट करें कि क्या उन्होंने इंग्लिश में 30 वर्ड प्रति मिनट स्पीड टच किया है और हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट स्पीड वो पूरा किए हैं। तो वो लोग अपना कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता कि आगे जो होने वाली है कि सिलेक्शन प्रोसेस वो टाइपिंग अनिवार्य किया गया है या इसमें नंबरिंग सिस्टम भी होगा। तो ये चीज़ हमें नहीं पता कि ये नंबरिंग सिस्टम होने वाला है या इसमें टाइपिंग को अनिवार्य किया गया है। तो इसीलिए आप सभी कैंडिडेट से अनुरोध है कि आप अपना स्पीड बताएं कि आपने इंग्लिश में 30 वर्ड प्रति मिनट पूरा किया है और हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट पूरा किया है। अगर आपने पूरा किया है तो लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में कि हाँ मैंने किया है पूरा। तो इससे ये पता चलेगा कि कैंडिडेट का जो कंपटीशन है वो कितना टफ होने वाली है। और सिलेक्शन, जहाँ तक रही सिलेक्शन प्रक्रिया की, तो जो मेरिट जो बनने वाला था वो मेरिट आप लोग का जो है वो 100 नंबर का मेरिट तो ऑलरेडी बन चुका है, क्योंकि जो 50 नंबर का था वो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से मिला हुआ है। इसके बाद 10% तो वांछित योग्यता से था, 10% वांछित योग्यता से था। 10% का एग्ज़ाम हुआ, ठीक, 50, 60, 70 और 30% तो एक्सपीरियंस वाला को दिया गया। तो 100 नंबर का जो मार्किंग था वो तो हो चुका है। तो ये टाइपिंग, ये एक दिक्कत है कि टाइपिंग के लिए नंबरिंग होगा या इसको लाना ही पड़ेगा 30 वर्ड प्रति मिनट। तो ये चीज़ काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है। तो इसीलिए आप जो किए हैं तो वो लोग कमेंट सेक्शन पर यस लिखें। इसके बाद जैसे ही कुछ पता चलता है, ऑफिशियल न्यूज़ कुछ पता चलता है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो मैं आपके सामने उसके लिए भी वीडियो लाऊंगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह का अपडेट पाने के लिए। थैंक यू।